ओके गाइस, रेडी? बोल जाने से पहले 3 टाइम बोलो गंगे मैया की यार भाई जी, क्या हो गया तुम लोग? अरे खींच के लो यार, बॉडी मूवमेंट करो। अरे खींच के लो। नीचे पकड़ लो यार, थोड़ी तेज चलाओ यार। अरे भैया चला लो, हाथ में मेहंदी थोड़ी नहीं लगी हुई। स्टॉप, पकड़ लो फास्ट। बैठे ना तब तक मजे हैं, जब एक बार थकती है ना तब सजे हैं। बाहर बैठ जा भाई, बाहर बैठ जा यार, बाहर बैठ जा। स्टॉप। भैया बाहर होके बैठो जरा, सब लोग बाहर होके बैठो, बाहर बैठो। देखो ऐसे होल्ड करो, देखो ऐसे, यहाँ से पकड़ो। जब पैडल फॉरवर्ड होगा तो बॉडी मूवमेंट, फुल पावर चलाओ। चलो गाइस, वाटर है, सांस पानी चलाएंगे भी चलेगा, नहीं भी चलाएंगे चलेगा। जहाँ पे रैपिड होता है वहाँ पे चलाना जरूरी होता है। बैठने से बोट में बैलेंस नहीं होता। ये मत सोचना 4 राइट बैठ के 4 लेफ्ट काम हो गया, ऐसे नहीं। सारे 9 के 9, मैं भी आपके साथ जुड़ रहा हूँ। 9 के 9 लोग, हम लोग एक साइड बैठेंगे तभी बोट कहीं नहीं जाएगा। जहाँ पे ये लहरें आती ना, वहाँ पे अगर आपका पैडल नहीं चल रहा होगा ना तो उसको बैलेंस नहीं देगा। ऑटोमेटिक अगर मेरा डायरेक्शन हल्का सा टेढ़ा हुआ तो टेढ़े ही में जाएगा। जब तक हम लोग क्या होते हैं बोट में बैठे होते तब तक हम लोगों के मजे होते हैं। हाँ भाई जन्नत आ रही है। जब एक बार ये फटता है ना तो उसके बाद जब पानी पीता आदमी 2-2 लीटर, उसके बाद बोलता भाई राफ्टिंग करना बेकार है। इसीलिए गाइड को फॉलो करना जरूरी है। आप लोग वहाँ हंस रहे हैं,
अरे भैया हंसना भी निकल जाएगा 2 मिनट में, ठीक है ना गाइस। अच्छा रोइंग करो, अच्छा मजा आएगा, सेफ भी और फन भी।